जी ठीक है। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا। محترم خواتین و حضرات, آج سے ہم اللہ کا نام لے کر قرآن مجید کے سلسلے وار ترجمے کا جو مطالعہ ہے اس کا آغاز کرتا ہے۔ یہ جو آج سے کام شروع ہو رہا ہے, بہرحال وہ غیر معمولی حالات میں کام ہو رہا ہے اور شاید کم ہی ایسا ہوا ہوگا کہ جو غیر معمولی حالات یا کرائسس کے حالات جو ہیں وہ اتنی بڑی سطح پر پائے جا رہے ہیں, ورنہ یہ ہوتا تھا کہ بھئی لوکلی ہو رہا ہے معاملات, کچھ شہروں میں کچھ ملکوں میں مسائل ہیں, لیکن اب جیسے وہ عالمی سطح پر یہ سب ہو رہا ہے اور اس وجہ سے یہ جو ایک میڈیم اختیار ہمیں کرنا پڑ رہا ہے یہ بھی کم از کم میرے لیے تو خاصا پریشان کن ہے, کیونکہ بہت سے لوگ تھے کہ جو پہلے ہی اس طرح کی چیزوں کے عادی تھے, آن لائن کلاسز اور فیس بک لائیو اور یوٹیوب اور اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں, اس میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ پروگرامز کر رہے تھے اور دین کے تعلیم و تعلم کی بھی کئی شکلیں تھیں, اسکائپ کے ذریعے اور اس طرح کی چیزیں, لیکن مجھے بہرحال ان چیزوں کا کوئی محاورہ نہیں ہے اور ابھی بھی شام کو کافی پہلے بھی جو ہے وہ عصر کے بعد بھی, عصر سے مغرب تک بھی ہم ایک دوست آئے ہوئے تھے اور وہاں پر ہم کافی دیر جو ہے اس کو اس کا سیٹ اپ کیسے ہوگا اور کیسے یہ چیز جو ہے وہ براڈ کاسٹ ہوگی, تو ابھی بھی میں جو یہاں بیٹھا ہوں تو بہرحال یہ کوئی کمفرٹیبل فیلنگ نہیں ہے اور اس حوالے سے کچھ باتیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کچھ ایسے اساتذہ ملے کہ جنہوں نے ٹیکنالوجی کے حوالے سے اور سوشل میڈیا کے حوالے سے جو بہت سے مسائل ہیں ان کو جو ہے وہ پرابلمٹائز کیا, اس کو بتایا کہ اس میں زیادہ انوالومنٹ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور ان میڈیمز کے اندر کچھ مسائل ہیں جو انٹرینزک ہیں, انگرینڈ ہیں, دبے ہوئے ہیں, تو اس کی وجہ سے ان چیزوں سے احتراز کرتے رہے۔ ابھی جو صورتحال پیدا ہوئی تو پھر جو ہمارے دوست ہیں نعمان واجد عزیز, انہوں نے کہا کہ بھئی اس دفعہ ترجمہ قرآن کا کوئی معاملہ کر لیا جائے اور اس طریقے سے جو ہے اس کو آن لائن کنڈکٹ کر لیا جائے, تو مجھے ویسے الحمدللہ کئی مرتبہ دورہ ترجمہ قرآن کرانے کی سعادت حاصل ہو چکی ہے اور لیکن اس دفعہ تھوڑا سا اس کو فرق رکھا گیا ہے۔ ایک تو دورہ ترجمہ قرآن اگر مکمل کیا جائے تو وہ میرا خیال ہے کہ سوا دو ڈھائی گھنٹے تک کا پروگرام ہوتا ہے, ایک تو یہ خیال تھا کہ بھئی اس کو مختصر کر لیا جائے اور اس میں بھی ایک خیال یہ تھا کہ بھئی کوئی ضروری نہیں ہے کہ قرآن مجید کا پورا ہم مکمل کریں, جتنا حصہ پڑھ سکتے ہیں کر لیں۔ لیکن پھر میرے ذہن میں ایک بات آئی اپنے اساتذہ سے, بڑوں سے بہت سنا تھا, حضرت شاہ عبد القادر محدث دہلوی کا جو ترجمہ قرآن ہے اس کے فضائل, اس کی خصوصیات, خود بھی مطالعہ کیا تو بہت زیادہ غیر معمولی وہ چیز لگی, تو یہ بھی ایک یعنی یہ بھی ایک نیا تجربہ کرنے جا رہے ہیں کہ ایک ترجمہ قرآن کا مطالعہ ہم انشاءاللہ یہاں پر کریں گے۔ میں ابھی عرض کروں گا اس کی کس طرح ہم کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن یہ بات جو میں نے عرض کی ہے کہ یہ جو اس وقت ہمارے حالات ہیں
ये भी बिल्कुल नए हैं और खासे परेशान कुन भी हैं और खासे तशवीशनाक भी हैं। और एक इस्तेमाल आजकल बहुत इस्तेमाल हो रही है जर्नल्स में, मैगज़ीन्स में, द न्यू नॉर्मल, यानी अब जो है एक नया नॉर्मल सामने आ रहा है। यानी पहले ज़िंदगी थी उसकी एक ख़ास रूटीन थी, एक ख़ास नॉर्मलसी का तसव्वुर था, तो अब एक बिल्कुल नई नॉर्मलसी और नया नॉर्मल सामने आ रहा है। और अब चूँकि लॉकडाउन कह लीजिए या एक लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग के हवाले से, यानी हम जो लाहौर में बैठे हैं तो उनको भी अब तकरीबन महीने से ज़्यादा हो चुका है। मेरा ख्याल है कि जो तालीमी इदारे हैं और बाकी चीज़ें जो बंद होनी शुरू हुई थी वो तो 16-17 मार्च से शुरू हुई थी, तो एक महीने से ज़्यादा हो गया। तो बहुत से लोग बादल कुछ ना कुछ एडजस्ट भी कर गए इन हालात के साथ। लेकिन मैं फिर अर्ज़ करता हूँ कि ये जो हम इस मीडियम को इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें भी ख़ासे अंदेशे हैं। यानी बहुत से जो सालहीन हैं, नेक लोग हैं, वो इस ट्रेंड को भी प्रॉब्लमटाइज कर रहे हैं और ये समझते हैं कि इसमें भी मसला है कि जिस तेज़ी से हर वो चीज़ के जो बिल्कुल एक लाइव इंटरेक्शन के थ्रू होती थी और बिल्कुल बराह रास्त ताल्लुक के ज़रिए होती थी, वो जैसे बहुत जल्दी से जो है वो ऑनलाइन में या साइबर स्पेस पे शिफ्ट हो गई। और इस बात का अंदेशा है कि हालात इंशाल्लाह ठीक हो भी जाएं, तो डर ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये चीज़ें फिर स्टेबल हो जाएं, फिक्स हो जाएं, और लोग ये कहें कि ये तो बड़ा सहूलत वाला काम है। ये पहले हम जाते थे इज्तिमाआत में दुरूस के लिए या मदरसे जाते थे या यूनिवर्सिटी जाते थे, तो उसमें रहमत भी होती थी, कम्यूट भी करना होता था और भी बड़े मसाइल थे, वक्त बहुत लगता था। तो अब इसी को एक नॉर्मल चीज़ बना लिया जाए और हो सकता है आज से 20 साल बाद के स्टूडेंट्स जब पीछे मुड़ के देखें और वो सोचें कि अच्छा भाई 20 साल पहले जो हैं वो लोग कितने बेवकूफ़ थे, कितने अहमक थे कि वो यूनिवर्सिटी और स्कूल जाया करते थे और मदरसे जाया करते थे, और कितनी वहाँ पे ज़ाहरी बात है हैज़र्ड्स होते थे, कितने रिस्क होते थे कि जाएंगे वो एक वायरस लग जाएं एक दूसरे को, और फिर जो है कम्यूट करके जाना है, उसमें पोल्यूशन है। फिर इसी तरह बहुत सी जगह हैं जहाँ पे आपको पता है ऑफिसेज में या आप जो तालीमी इदारे हैं उसमें जैसे हरासमेंट वगैरह के मसाइल भी हैं, तो वो हो सकता है कि 20 साल बाद के लोग जो हैं वो इस पर हैरत का भी इजहार करें और अफसोस का भी इजहार करें कि ये कैसे अजीब गरीब लोग थे कि इतनी जहमत उठा के इतना कम्यूट करके जाते थे और आपस में जो है इस तरीके से फिज़िकली इकट्ठे होकर बैठकर जो है वो पढ़ते थे। तो ये एक वाकई अंदेशा महसूस होता है। और इस तरह हमारे यहाँ होता है ना कि इदारे हैं और इदारा जाती एक पूरी आप समझ लें रेजिमेंटेशन है। तो एक साहब ने बड़ी अच्छी बात कही थी ना कि अगर ये होने लग जाए कि आइंदा कुछ अरसे में कि बच्चे को जो है वो 6 माह की उम्र में एक इदारे में डाल दिया जाए, स्कूल का इदारा, और फिर उसके बाद जब वो 9 माह 10 माह की उम्र में चलना सीखे और चलना शुरू करे, तो फिर ये बात थोड़े अरसे बाद सोशल साइंटिफिक डिस्कोर्स के थ्रू सामने आ जाए कि भाई बच्चा जो है वो स्कूल में जब जाता है तो फिर वो चलना सीखता है। यानी वो चीज़ें जो बिल्कुल नेचुरल थी उसके बारे में भी ये बात हम कहना शुरू कर देंगे कि जैसे देखें कि ये इदारा अगर ना होता और बच्चा अगर स्कूल ना जाता तो वो चलना कैसे सीखता। तो इसी तरीके से ये जो है वो मसाइल इस तरह पैदा हो जाते हैं। और ये जो जदीद मीडियम्स हैं इनके अंदर इनग्रेंड हैं कुछ चीज़ें जिनको आप इनमें से निकाल नहीं सकते। तो एक अरसे तक एक डिबेट चलती रही थ्योरिस्ट के दरमियान, जो मीडिया या टेक्नोलॉजी के थ्योरिस्ट थे, फिलोसोफर्स थे, कि भाई क्या ये जो टेक्नोलॉजी होती है या ये जो मीडियम्स हम इस्तेमाल करते हैं ये क्या वैल्यू लेडन होते हैं या वैल्यू न्यूट्रल होते हैं। तो इसी हवाले से जो है वो, लेकिन अब बादल बहुत हद तक इस पर इत्तेफाक सा हो चुका है कि ऐसा नहीं है। यानी अब ये बात खासी भोलपन की और नाइविटी की समझी जाती है कि लोग ये ख्याल करें कि टेक्नोलॉजी जो है उसके अंदर कुछ वैल्यूज इनग्रेंड नहीं है। ये बात बहुत मुश्किल है इसको मानना, और इसका ऐसा ये कि तजर्बा भी हमें है
यानी सिर्फ एक टेक्नोलॉजी को ही देख लें कि जो आप समझ लें कि ये स्मार्टफोन है, एक स्मार्टफोन को ही अगर आप सामने रखें कि स्मार्टफोन ने हमारी ज़िंदगियों को कितना बदल दिया, और ठीक है अच्छे के लिए बदला अगर है तो बहुत अच्छी बात है, और बहुत कुछ चीज़ें फैसिलिटेट हो गई हैं। आपको पता है कितने ही गैजेट्स जो हैं वो हमने फारिग कर दिए हैं एक स्मार्टफोन ने, यानी कोई 8-10 गैजेट्स को बिल्कुल फारिग कर दिया है। अब आपके जेब में बस एक अगर जो है वो स्मार्टफोन हो तो आपको बहुत से आलात की ज़रूरत नहीं। तो पहले आपको पता है ना कि कंप्यूटर आए थे और वो कंप्यूटर बहुत बड़े साइज़ के होते थे और पूरा एक बड़े बड़े कमरे जैसा उनका साइज़ होता था। फिर वो छोटा होता गया, यहाँ तक कि डेस्कटॉप की बात होने लगी और डेस्कटॉप एक ख्वाब बन गया। उसके बाद डेस्कटॉप के बाद जो है फिर वो लैपटॉप की बात आ गई। अब आप समझ लीजिए कि एक तरह से जो है वो पाम टॉप है, यानी पाम टॉप का मतलब क्या है कि वो यानी आपकी हथेली में आ गया, एक स्मार्टफोन है आपकी घड़ी में आ जाता है पूरा कंप्यूटर। तो ये चीज़ें मतलब तब्दील हो रही है ना, लेकिन इन तब्दीलियों के साथ इंसान के नफ्स में और उसके यानी अनफुस में भी और आफाक में भी, उसके दाखिल में भी खारिज में भी बहुत सी तब्दीलियाँ आ रही हैं और ये चीज़ें हमें बदल रही हैं। और एक बहुत मशहूर थ्योरिस्ट है मीडिया का, उसका नाम है मार्शल मक्लूहन, और ये वो शख्स है जो जिसने बहुत सी चीज़ों को जो है ट्रेंड सेट किया है, और बहुत से अल्फाज उसने पहली मरतबा इस्तेमाल किए और आज जो है वो बहुत ज़्यादा आम हो चुके हैं। ग्लोबल विलेज का एक लफ्ज़ है। तो इसी तरीके से इसकी एक किताब अंडरस्टैंडिंग मीडिया आई थी 60s में और बहुत पॉपुलर हुई। उसका एक जुमला है और वो जुमला बहुत मानी खेज है, और वो जुमला उसका क्या है कि द मीडियम इज़ द मैसेज, यानी जो मीडियम होता है उसके अंदर कुछ चीज़ें इनग्रेंड होती हैं जिनको आप निकाल नहीं सकते। ठीक है, तो जैसे मसलन टेलीविज़न है ना, तो टेलीविज़न का जो मीडियम है बुनियादी तौर पर वो एंटरटेनमेंट के लिए है। तो अब आप उस मीडियम के थ्रू कुछ भी कहें, यानी हमारे यहाँ लोग कहते हैं ना कि भाई टेलीविज़न में कोई बुराई नहीं है, असल में टेलीविज़न पर जो टेलीकास्ट होता है ना उससे मसला पैदा होता है। तो गंदी चीज़ें आती हैं, बुरी चीज़ें आती हैं, फोश चीज़ें आती हैं, तो इसका मतलब ये है कि फिर हमें जो है वो उससे बचना चाहिए। अगर उसके अंदर अच्छी चीज़ें आएँ, कुरान मजीद की तिलावत आए, दरस कुरान आए, दीनी महफिलें आएँ, तो वो बहुत अच्छी चीज़ है। तो ऐसा नहीं है, मतलब उस मीडियम के अंदर एंटरटेनमेंट इनग्रेंड है। इस वजह से आप देखते हैं कि जो भी दीनी चैनल्स बनते हैं वो अगर आप कभी गौर कीजिएगा ना, कि उनके अंदर भी उसी तरह का पैरा फर्मीलिया, उसी तरह का मीलियो, उसी तरह का पूरा माहौल, उसी तरह के सेट जो है वो जो लगाए जाते हैं, जो एक कमर्शल जो है वो टेलीविज़न के हवाले से होते हैं, और उसमें इंटरटेनमेंट बहरहाल शामिल। कहने का मतलब ये है कि ये जो अब हम एक नया मीडियम इख्तियार कर रहे हैं, तो इसको भी बस मैं अपनी ज़ात की हद तक, क्योंकि मेरे अंदर इस हवाले से एक गिल्ट भी है कि यानी इसको एक कराहत के साथ इस्तेमाल मैं तो करता हूँ या कर रहा हूँ इस वक्त, और बेहतर होता कि हमें ये ना करना पड़ता। और इसकी ज़रूरत वैसे भी कोई फ़र्ज तो ये नहीं था, लेकिन बहरहाल क्योंकि कुछ दोस्तों की तरफ से आई थी बात कि भाई इस रमज़ान में अगर कोई चीज़ हम यहाँ पर मुताला मिलजुल के कर लें तो उसका फ़ायदा होगा, तो इस वजह से ये एक बस एक कंप्रोमाइजिंग पोजीशन है। मैं इसको बहरहाल एक कंप्रोमाइज़ ही समझता हूँ, मैं इसको ये नहीं समझता कि ये इस पर हमें टिक जाना चाहिए, और बस इस तरह की चीज़ों का बेयर मिनिमम इस्तेमाल करें और इसके जो मज़र्रात हैं उसको हमेशा मनहूज़ खातिर रखें। और अभी भी जो लोग ज़ाहरी बात है इस तरह की किसी प्रोग्राम में शरीक नहीं है, वो बादल बेहतर है। अगर वो रिवायती अंदाज़ में अपने घरों में ज़ाती तौर पे कुरान मजीद की तिलावत करें और इबादत करें और ज़िक्र करें या कोई दीनी तफसीर पढ़ें, तो वो इससे बादल बेहतर है कि वो इस तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके और इन गैजेट्स के ज़रिए जो है वो दीन को देखें। ये बादल मेरी मतलब एक ऐसी राय है कि जो हमारे अपने कुछ असातिज़ा से हमने सीखी है, और इससे बाद बहुत से लोग इख्तलाफ करते हैं, उनका ख्याल है कि नहीं, जो भी ज़राए हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से गोया एक नेमत हैं और उनको इस्तेमाल हमें करना चाहिए। बल्कि एक राय तो ये है कि ये दीनी ज़िम्मेदारी है कि हर दौर में जो भी सिक्का राइजुल वक्त हो और जो भी मीडियम्स अवेलेबल हों उनको इस्तेमाल किया जाए। तो लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये इतना आसान मामला नहीं है, यानी मीडिया जो है वो हमारे जो शऊर के सांचे जो है ना उसको बदल देता है।
और यहाँ तक कि इंसान की शख्सियत बदल जाती है, इंसान की मजहबियत का तसव्वुर जो है वो बदल जाता है। और ये बात कही जाती है, निकोलस कार एक बहुत मशहूर आजकल जदीद थियोरिस्ट है, उसकी एक किताब है द शैलोज़। वो शैलोज़ यही किताब यही बताती है ना कि इस जदीद मीडियम ने हमें कितना सतही, कितना अथला और कितना अकहरा बना दिया। लोगों का ख्याल होता है कि भाई जो जदीद बच्चे हैं, जो कंप्यूटर लिटरेट हैं और जो डिवाइसेस को इस्तेमाल करते हैं, जैसे ये बहुत ज़हीन है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। इस पर बहुत किताबें छप चुकी हैं कि जो जदीद बच्चा है वो बहुत ही ज़्यादा, जैसे आप कह लिए कीजिए कि वो यानी तहनी तौर पे कमज़ोर है, और बूगर्ड जनरेशन है ना, तो वो बहुत कमज़ोर है, उनके हालात बहुत पतले हैं। और ये तसव्वुर कि भाई अब हम हमारी शख्सियत जो है वो इस पर इससे बहुत तश्कील पाती है कि हम कम्युनिकेट कैसे करते हैं, हम लोगों से जो है राबता कैसे करते हैं। वैसे मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ ना, हमारे यहाँ आपको पता है कि उलमा को हमेशा से, मतलब हमारे यहाँ तो उलमा आप समझ लें कि कुछ 150-200 साल से बेचारों को कटहरों में खड़ा किया हुआ है ना, और उन पर अटैक है। और आजकल के हालात में भी आप देखते हैं कि हर तरफ से उलमा पे लान तान हो रही है और बातें हो रही हैं कि ये मरवा रहे हैं, पहले भी इन्होंने हमें आगे नहीं बढ़ने दिया, अभी भी जो है ये अजीब गरीब पुरानी बातें कर रहे हैं। और आप देखें जब भी इस तरह की कोई बात आती है ना, तो उसमें 2-3 मिसालें दी जाती हैं, यानी एक मिसाल दी जाती है प्रिंटिंग प्रेस की और एक मिसाल दी जाती है लाउड स्पीकर की। तो प्रिंटिंग प्रेस की जो मिसाल है ना, मुझे तारीखी तौर पे नहीं पता कि मुखालफत कैसे हुई, कब हुई, कैसे हुई कि नहीं हुई, लेकिन मुखालफत होनी चाहिए थी, और जिन लोगों ने मुखालफत की थी उसके दीनी दलाइल थे। और वो दलाइल क्या हैं कि देखिए, जब इल्म जो है आपको पता होगा, ख़ास तौर पे जब बकायदा तसनीफ़ात होनी शुरू हो गई इब्तदा ही में, और चीज़ें लिखनी शुरू हो गई, और उसके बाद जो है उसकी जो है आप समझ लें कि नुस्खे बन के, नुस्खा का मतलब क्या होता था कि चीज़ को नकल किया जाता था ना, एक एक साहब एक तसनीफ़ लिख रहे हैं, उसके बाद हाथ से उसके नुस्खे बनते थे, स्क्राइब्स कहलाते थे वो लोग, नुस्साख कहलाते थे जो उन नुस्खों को तैयार करते थे। तो जब ये नुस्खे तैयार होने शुरू हुए, उस वक्त भी कुछ लोगों ने जो है इस बात को प्रॉब्लमेटाइज़ किया, उन्होंने कहा कि इल्म जो है वो अशरफ था, शरफ वाला था और बड़ी करामत वाला था जब तक वो अफवाह रिजाल में था, यानी लोग बोल रहे हैं और सामने लोग फिज़िकली मौजूद हैं, उनसे इस्तेफादा कर रहे हैं, लेकिन जब ये आकर किताब में मुंतकिल हो गया है तो अब इसका शरफ कम हो जाएगा और अब इसकी वैल्यू कम हो जाएगी और यकीनन कम होती है। उसी तरीके से ठीक है कि भाई अब जो नुस्खे बन रहे हैं ना, अब क्या है, इल्म जाएगा तलबतुल इल्म के पास, यानी जो लोग उसके अहल हैं, जो लोग समझ सकते हैं उनके पास जाएगा। तो प्रिंटिंग प्रेस ने, आपको मालूम है ग्यूटनबर्ग में तकरीबन 1450 के इर्द गिर्द जो है जर्मनी में ग्यूटनबर्ग में वो जो मूविंग प्रेस जो है वो ईजाद हो गया, और उसके बाद फिर इस बात का इम्कान पैदा हो गया कि कोई भी फ़िक्र या कोई भी चीज़ जो है उसको बड़े पैमाने पर फैलाया जा सके, तो उससे भी बहुत बड़े मसाइल पैदा हो गए, लेकिन फिर भी महदूद रहे। लेकिन अब इंटरनेट के आने के बाद तो ये चीज़ बहुत ही फैल गई है, और गोया अब लगता है कि चीज़ें हाथों से निकल गई, और अब जो है वो एक एनोनिमस सा मीडियम है, और उसके अंदर पता नहीं क्या कुछ अलम गलम जो है वो लोग डाल देते हैं, और बहुत से लोग हैं जो यानी ना सिर्फ ये कि आलिम बन गए बल्कि अल्लामा बन गए, बग़ैर किसी उस्ताद से मिले, बग़ैर किसी उस्ताद के बाद बैठे, और वो YouTube के ज़रिए और इंटरनेट के ज़रिए वो उन्होंने सारा इल्म हासिल कर लिया। अब वो कैसा इल्म होगा, उसका क्या मकाम होगा, वो एक अलग बहस है। तो इससे फ़र्क पड़ता है, यानी आप देखिए ना कि हाथ से लिखा हुआ कुरान मजीद, जब लोग हाथ से लिखते थे, किताबत करते थे, तो उस कुरान की तासीर और है, और जब वो कुरान जो है प्रिंटिंग प्रेस से छपता है तो उसकी तासीर और है, और फिर वही कुरान जब आप उसको डिजिटली देखते हैं तो उसकी तासीर और है। और अजीब सानहा है ना, अल्हम्दुलिल्लाह कई मरतबा हरमैन जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वहाँ बड़ा अजीब सा एहसास होता है कि हरमैन में जहाँ पर भी आप बैठ जाएँ, आपके इर्द गिर्द जो हैं वो सैकड़ों मसाहिफ़ मौजूद होते हैं, बिल्कुल यानी आप बैठे हुए सामने आपके वो आप समझ लें कि अलमारी है और वहाँ पर मीद रखे। लेकिन कितने ही लोग हैं वो अपने जो है जेब से मोबाइल निकाल कर बैठ के कुरान की तिलावत कर रहे होते हैं हाथ में पकड़ के। तो
आपका क्या ख्याल है कि कुरान मजीद जो मुसहफ कहलाता है उसको हाथ से पकड़ना, उसको छूना और उससे कुरान पढ़ना और एक स्क्रीन पर कुरान पढ़ना, इसकी तासीर एक होगी? नहीं, एक नहीं हो सकती, बहुत मुख्तलिफ है। और आप देखिए ना, प्रोफिनिटी है ना, उस डिवाइस के अंदर एक प्रोफिनिटी है, एक वल्गैरिटी है। उसी डिवाइस पर आप मूवीज़ भी देख रहे हैं, उसी पे नाच गाना भी देख रहे हैं, उस पर आपकी तस्वीरें भी हैं, उसमें पता नहीं क्या कुछ है, उसमें आपके जो है वो बिजनेस डॉक्यूमेंट्स भी हैं, उसमें यू नेम इट गेम्स हैं, उसी की स्क्रीन पे उसी जगह पे कुरान मजीद भी आ जाता है। तो ये बात इतनी सादा नहीं है। और मतलब वो लोग के जो इंसानी जहन को समझते हैं, इंसानी नफ्सियात को समझते हैं, वो इन चीज़ों को देखते हैं और ख्याल करते हैं कि इससे जो है वो मसला पैदा होता है। अकबर आबादी बड़े आदमी थे और वो जब ख़ास तौर पे हमारे यहाँ ये तब्दीली आ रही थी मगरबी तहज़ीब और उसके जो औज़ा है, यानी अकबर का जो कमाल है वो ये है कि जो उस ज़माने में जिसको कल्चरल तब्दीलियाँ कहते हैं ना, यानी एक तो जहन में तब्दीली आ रही थी, शऊर में तब्दीली आ रही थी, और एक तब्दीली खारिज में आ रही थी ना, सकाफ़त में आ रही थी, लिबास में आ रही थी, ज़बान में आ रही थी, तौर अतवार में आ रही थी, खाने पीने में आ रही थी, मेल मिलाप में आ रही थी। तो उसको उन्होंने बहुत ज़्यादा बहुत खूबी से बयान किया और एक बहुत ख़ास तरह का सटायर था उनके अंदर। उनका एक बड़ा खूबसूरत शेर है, वो कहते हैं कि बर्क के लैम्प से आँखों को बचाए अल्लाह, बर्क के लैम्प से आँखों को बचाए अल्लाह, रोशनी आती है और नूर चला जाता है। तो रोशनी और नूर में जो फ़र्क है ना, वो बहरहाल जो लोग समझते हैं वो समझ सकते हैं। तो इसी तरह तो इकबाल ने एक जगह कहा था ना कि वो कौम के फैज़ान समावी से है महरूम, हद उसकी कमालात की है बर्क व बुखारात। तो ये असर पड़ता है। और वो शेर बहुत मशहूर है इकबाल का कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत और एहसास से मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। तो ये जो चीज़ है इनको बहरहाल इसको हमें सबको गौर करना चाहिए। और वही सूरत हाल है ना कि टेक्नोलॉजी के बारे में उसके बड़े लोगों ने ये बात कही है, वो मुसलमान नहीं, कोई मजहबी लोग भी नहीं है, लेकिन वो ये कहते हैं कि टेक्नोलॉजी जो है ना वो एक खादिम के तौर पर बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन मखदूम के तौर पर इससे बुरी चीज़ कोई नहीं। और ये बात बहुत से लोगों ने कही है। और टेक्नोलॉजी के अंदर ये सलाहियत है कि इंसान अपने किसी मकसद के लिए, अपनी किसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए एक आला बनाता है, एक डिवाइस बनाता है, और कुछ अरसे बाद फिर उस डिवाइस का की पूजा शुरू कर देता है, ठीक है, उसका खादिम बन जाता है। तो जो चीज़ दुनिया के बारे में हमारे बड़ों ने, हमारे सूफिया ने कही थी ना कि दुनिया बहुत अच्छी चीज़ है, और वो बड़ा अच्छा एक्सप्रेशन है ना कि हाँ कि ये जो दुनिया है ये क्या है, नेमतुल खादिम, यानी क्या है कि एज खादिम के तौर पर बहुत अच्छी है, लेकिन वह बेसत सैदा, यानी सैयद के तौर पे, सरदार के तौर पे, आका के तौर पे दुनिया जो है बहुत बुरी है, या माल जो है खादिम के तौर पे ठीक है, मखदूम के तौर पे, सैयद के तौर पे ठीक नहीं है। लेकिन बहरहाल ये सानहा हो जाता है टेक्नोलॉजी के मामले में, तो ये सानहा हो चुका है। और एक लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल होता है फ़िलोसफी ऑफ टेक्नोलॉजी में, उसको कहा जाता है टेक्नोलॉजिकल डिटर्मिनिज़म। तो ये डिटर्मिनिज़म है ना, और आप देखेंगे कि भाई कितनी ही लोग जो हैं वो यानी शंट आउट हो जाएंगे, निकल जाएंगे उस मंजर से, जो गोया उस टेक्नोलॉजी की बुत की अगर आप पूजा नहीं करते तो आप गोया राइट ऑफ आपको कर दिया जाएगा। अभी मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ तो कितने ही असातिज़ा हैं जो अभी तक इतने टेक्नोलॉजी लिटरेट नहीं थे, लेकिन अब जब ये लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा हुई तो अब उन पर एक जबर है ना कि उन्हें ऑनलाइन क्लासेस पढ़ानी है। अब जो है सब परेशान हैं, फिक्र में हैं, कोई रूम इंस्टॉल कर रहा है, कोई गूगल मीट पे लगा हुआ है, कोई जो है वो व्हाट्सएप पर क्लासें ले रहा है। तो एक अजीब जो है वो मजाक का खेज सूरत हाल पैदा हो गई है। लेकिन अब आप देख रहे हैं ना कि जबर से जो है वो लाया जा रहा है। डॉक्टर साहब अले रहमा बड़ा अच्छा एक शेर पढ़ा करते थे, मेरा ख्याल हफीज़ जलंधरी का, कि उनका शेर है कि मुझे मस्जिद से मकतब तक मेरी तकदीर ने खींचा, तनाज़ो लिल बका की आहनी रंजीर ने खींचा। तो ये तनाज़ो लिल बका की आहनी रंजीर है ना, तो टेक्नोलॉजी गोया उस रंजीर की सबसे मजबूत कड़ी है कि वो बुनियादी तौर पर आपको खींच के अपने ढब पर ले आती। तो बहरहाल ये
एक बैकग्राउंड था जो ज़रूरी था, और मतलब जैसे इसमें मैं अपना एक कैथारसिस भी कर रहा हूँ इस गुफ्तगू करके, और जैसे अपना कुछ गिल्ट कम करने की कोशिश भी कर रहा हूँ कि बहरहाल ये जो काम अगर हो भी रहा है तो ये कोई बहरहाल नॉर्मल सूरत हाल नहीं। अब इसमें जो हमने जो तर्जुमा कुरान का कोशिश करेंगे कि ज़ाहिर एक नया अंदाज़ है कि एक तर्जुमे का मुताला इंशाअल्लाह सबकन सबकन करेंगे, और ये तर्जुमा जो है वो हज़रत शाह वलीउल्लाह देहलवी अलैहि रहमा के जलील क़द्र साहिबज़ादे शाह अब्दुल क़ादिर मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमा का है और उर्दू ज़बान में है, और उर्दू ज़बान के जैसे इब्तदाई तर्जुमों में है। जैसे हमें मालूम है कि हज़रत शाह वलीउल्लाह साहब देहलवी और उनके खानवादे ने क़ुरान मजीद की खिदमत का गैर मामूली जो है वो कारनामा अंजाम दिया। हज़रत शाह साहब ने जो है फ़ारसी में जो है फ़तहुर रहमान के नाम से तर्जुमा किया, और उस ज़माने की फ़ारसी के अतबार से भी बहुत सलीस बहुत उम्दा तर्जुमा। उनके दो साहिबजादे हैं, एक साहिबजादे तो उनके चार थे लेकिन सबसे बड़े शाह अब्दुल अज़ीज़ अलैहि रहमा, उन्होंने जो है वो तफसीर लिखी, और वो तफसीर मेरा ख्याल है कि सूरह बकरा और शायद आखिरी दो जो है वो सूरतों या पारों पर मुश्तमिल है, पूरी नहीं हो सकी, वो भी फ़ारसी में लिखी, तफसीर अज़ीज़ी के नाम से अवेलेबल है छपती। उनके एक और साहिबजादे हैं शाह रफ़ीउद्दीन, उन्होंने जो है वो लफ्ज़ी तर्जुमा किया कुरान मजीद का, और शाह अब्दुल क़ादिर साहब ने जो है वो बामुहावरा तर्जुमा किया। अभी हम देखेंगे उस तर्जुमे के कुछ महासिन भी इंशाअल्लाह, उस पर हम बात करते हैं अभी। लेकिन ये बात के ये जो उर्दू तर्जुमा है और ख़ास तौर पर ये वाला तर्जुमा जिस पर हमें इंशाअल्लाह कुछ बात करनी है, ये इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि हम थोड़ी सी अपनी ज़बान की तरफ भी तवज्जो दें और अपनी ज़बान को भी कुछ बेहतर बनाने की कोशिश करें, क्योंकि हम अब जिस दौर से गुजर रहे हैं यहाँ पर हमारे बहुत से सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग हैं और इलीट क्लास के जो लोग हैं वो तो बहुत फ़ख्रिया ये बात बयान कर रहे होते हैं कि जी हमारे बच्चे तो अब उर्दू तो समझते ही नहीं, या थोड़ी बहुत समझ लेते हैं लेकिन उर्दू वो पढ़ नहीं सकते, या यह है कि बस जो है बिल्कुल सादा सादा उर्दू तो पढ़ लेते हैं लेकिन थोड़ी सी इल्मी ज़बान अगर होना तो वो समझ नहीं सकते। और आप मुलाकात लोगों से होती है तो बार बार फरमाइश करते हैं कि जी हमारा बच्चा इधर पढ़ रहा है उधर पढ़ रहा है, तो ज़रा बताइए कि अंग्रेज़ी में कोई अच्छी किताबें दीनी किताबें हों कोई तो आप बताइए हमें रेफ़र कर। तो ये भी यानी ये जो हम कोशिश करना जा रहे हैं इंशाअल्लाह इस रमज़ान उसमें यानी गोया ये नुक्ता भी हमारे मेरे सामने तो कम अज़ कम है कि उर्दू ज़बान जो है ना उसकी अहमियत को हमें समझना चाहिए और उसको अहमियत देनी चाहिए। क़ारी तैयब साहब कासमी अलैहि रहमा, उनका एक रिसाला है छोटा सा, उसका नाम है उर्दू की शरी हैसियत, उर्दू ज़बान की शरी हैसियत। अच्छा वो किताब जो है वो जो किताबचा है बेसिकली वो उसका एक हिस्सा तो पॉलिटिकल है ना, यानी हिंद के अंदर उर्दू के हवाले से एक मसला प्री पार्टीशन भी उर्दू हिंदी का एक झगड़ा रहा, और उसके बाद भी बहरहाल क्योंकि जो है उर्दू ज़ेरे इताब रही है उस रेफरेंस से भी उन्होंने बात कही है, लेकिन वो शुरू में उन्होंने बहुत गहरी बातें भी की हैं, गहरी बात है वो बड़े आदमी थे, तो उन्होंने शुरू में एक मुकदमा कायम किया है। उन्होंने कहा है ना कि इंसान बुनियादी तौर पर जैसे आप समझ लें कि इंसान में एक रूह है एक बदन है और एक उसमें नुत्क है और इजहार है, तो कहते हैं कि जी रूह को अल्लाह ताला ने कैफियात का हामिल बनाया है, बदन को आमाल का हामिल बनाया है और ज़बान को इजहार व बयान का जो है हामिल बनाया है। तो कहते हैं कि रूह की कैफियात जब जहूर के लिए बेताब होती हैं तो मैदान अमल में आ जाती हैं, यानी इंसान का जो अमली वजूद है उसमें आ जाती हैं, बदन में अज़ा व जवारे में ज़ाहिर होती हैं, और जब मुतादी होने के लिए तड़पती हैं तो लुगत और ज़बान पर जलवा अफरोज होती हैं, यानी जब इंसान चाहता है ना कि मेरी ये बात आगे भी जाए फैले तो फिर इंसान ये बात करता है। यानी वैसे अगर आप देखें पुराने दौर में भी फ़लासफ़ा ने ये कहा है ना कि इंसान का जो इल्म है या इंसान की शख्सियत में भी दो चीज़ें बहुत अहम हैं, एक है इदराक और एक है इजहार। तो इंसान कुछ चीज़ों का इदराक करता है और फिर कुछ चीज़ों का इजहार करता है बयान करता है। तो वो ये कहते हैं कि भाई ये देखें ना इंसान का एक बातिन है एक उसका जाहिर है और फिर एक जाहिर में नुत्क की और गोयाई की सलाहियत है, और वो कहते हैं कि इस तरह से ये कैफियात व आमाल जो शख्सी और ज़ाती होते हैं लुगत के ज़रिए हमागीर और वसत पज़ीर हो जाते हैं,
यानी देखें ख्याल मेरे जहन में है ना, तो मेरे जहन में है फिर वो मेरी ज़बान पे आता है, जब वो ज़बान पर आता है तो वो मुझसे खारिज में जाता है और किसी के सामने आता है और उसी से फिर इस्तेफादे की शक्ल सामने आती है, उसी से जो है अफकार फैलते हैं। तो ये अहम बात है और यानी ये जो ज़बान है इसकी अहमियत पर बहुत गुफ्तगू है। ईसाइयों के अंदर तो खैर बहुत ज़्यादा इस पर तवज्जो है, उनके यहाँ जो एक लफ्ज़ बहुत बोला जाता है लोगोस का, लोगोस या कलिमा जिसको कहते हैं, तो वो जो यूहन्ना की या जॉन का जो गॉस्पल है ना उसका तो आगाज़ यहीं से होता है कि इन द बिगिनिंग वॉज वर्ड, कि भाई या पुराना लफ्ज़ जो था वो लोगोस था, कि शुरू में लोगोस था और लोगोस जो है वो खुदा के साथ था और लोगोस खुदा था। तो उनका तो तसव्वुर यही है ना कि वर्ड मेड फ्लैश, यानी वर्ड मेड फ्लैश यानी वो कलिमतुल्लाह है ना, तो कुरान मजीद ने भी कहा है ना उन्हें कि ईसा जो है वो कलिमतुल्लाह है, तो वो जो कलिमतुल्लाह है वो गोया इंसानियत में मुजस्सम हो गए। तो ज़बान की गैर मामूली हैसियत है। एक बड़ा फ़लसफ़ी है हाइडिगर, वो तो कहता है लैंग्वेज को कहता है कि हाउस ऑफ बीइंग है, इंसान का जो वजूद है ना वो असल में रिज़ाइड करता है इंसान की ज़बान की सलाहियत है। फिर काजी तैयब साहब ने उसी किताबचे में फिर आगे अहद अलस्त का तस्करा किया, तो अहद अलस्त में भी फिर उन्होंने बताया है, वक्त नहीं है इसका कि मैं उसकी वजाहत करूँ, कि वो तीनों चीज़ें उन्होंने बताई हैं कि इंसान का बातिन, इसके बाद उसका जो है वो ज़ाहिर और उसके बाद उसकी गोयाई। तो वहाँ पर भी देखें ना कि अल्लाह ताला ने जैसे एक टेस्टिफिकेशन करवाई है और सबको वहाँ हाजिर करके उनसे एक बात पूछी है कि अलस्तु बिरब्बिकुम, तो उन सब ने कहा कि बला शहीदना, कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, तो सब ने कहा कि क्यों नहीं, तू हमारा रब है। और तो फिर जो है वो जो सूरह बकरा के शुरू में आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत का तस्करा है और वहाँ पर जो बयान हुआ है ना कि वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, कि अल्लाह ताला ने आदम को तमाम अस्मा सिखाए, उसमें भी उसकी भी यही तावील करते हैं कि नाम नाम सिखाए, ज़बान सिखाई। और इंसान की एक बड़ी सलाहियत क्या है, नेमिंग, हम चीज़ों को नाम देते हैं ना, और नामों के ज़रिए ही हम पहचानते हैं, और यानी एक इस्म होता है उसके पीछे एक मुसम्मा होता है, ठीक है, तो जितने भी मुसम्मयात हैं उनके साथ एक इस्म अटैच है। तो जिस चीज़ के लिए हमारे पास इस्म नहीं है इसका मतलब ये है कि उसके मुसम्मा का तसव्वुर भी नहीं है। कुरान मजीद जब मुशरिकीन से कहता है तो वो ये कहता है ना कि ये मामला उल्टा है, यानी एक होता है ना कि एक चीज़ मौजूद है उसके लिए इस्म नहीं है तुम्हारे पास, जब तुम उसको देख लेते हो पा लेते हो तो उसका एक उनवान तुम मुतय्यन कर देते हो, लेकिन ये जो तुमने खुदा के साजी बना रखे हुए हैं ये क्या हैं, इन्हिया इल्ला अस्माउन समई तुमूहा, ये उल्टी बात है, ये भाई इस्म मौजूद है मुसम्मा कोई नहीं, यानी वो जिसको कहते हैं ना साइन है और सिग्निफाइड कोई नहीं है, यानी जिसकी तरफ वो इशारा कर रहा है वो चीज़ कोई नहीं। तो बहरहाल ये बहुत अहम सलाहियत है इंसान की कि वो नाम देते ही। फिर काजी तैयब साहब ने उसमें तस्करा किया है कि ज़बान और कौम का भी आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है, तो जिस तरह की कौम है, जिस तरह के लोग हैं, वैसी ही उनकी ज़बान होगी। अगर कोई कौम है जो आप समझ लीजिए बहुत ज़्यादा कॉर्पोरियल है, बहुत ज़्यादा जिस्मियत पर या जिस्मानियत पर उसका ज़ोर है और इंसानी जिबिल्लतों की सतह पर वो जीती है, तो उसकी ज़बान में भी फिर उसी तरह के एक्सप्रेशन और अल्फाज आएंगे जो इन चीज़ों को उजागर करते हैं। और अगर कुछ लोग हैं उनके अंदर रूहानियत सबसे ऊँची कदर है और अखलाकी अकदार सबसे ऊँची हैं, तो उनके यहाँ फिर उसी तरह की ज़बान तश्कील पाएगी और वैसा ही कलाम जो है वो सामने आएगा। तो ये बात इसलिए आप देखें ना, हमारे यहाँ बहुत से मनी लोग मजाकन भी कहते हैं, ये बात मजाक में भी कहते हैं कि देखिए कि लगता ये है कि भाई जैसे कुछ अल्फाज हैं जो अंग्रेज़ी में पाए नहीं जाते, मसलन यानी हया का लफ्ज़ नहीं पाया जाता, कभी मनी एक मजाक में कहते हैं कि गैरत का लफ्ज़ नहीं पाया जाता, तो असल में वो कहते हैं कि भाई चूँकि वो तसव्वुर ही वहाँ नहीं पाया जाता तो इस वजह से वो लफ्ज़ भी वहाँ नहीं पाया जाता। तो ये बात ठीक है अपने उसूल में और ये बात बिल्कुल सही है कि मतलब कोई ज़बान से कोई तासुब नहीं है किसी भी ज़बान से, लेकिन कुछ ज़बानें ऐसी हैं कि अगर आप उनका ज़्यादा मुताला करेंगे तो आपको अपने कल्ब में एक ख़ास तरह की ज़ुल्मत महसूस होगी। और क़ुरान की ज़बान, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान यानी अरबी ज़बान, उसमें आप चीज़ों का मुताला करें, मुझे इसका तजर्बा रहता है कि आप जब जो है मगरबी मुफक्किरीन और फ़लसफ़े की किताबें पढ़ते रहें, ठीक है अगर आपकी दिलचस्पी भी है, लेकिन बहरहाल उससे एक ज़ुल्मत पैदा होती है। और जब आप कुरान की तरफ आएँ, हदीस की तरफ आएँ, सीरत की तरफ आएँ, हमारी जो तुरास-ए-इल्मी है उसकी तरफ आएँ,
और उसकी ज़बान रिवायती तौर पे अरबी है, तो उसका एक अपना नूर है, उसके अपने अंदर एक ख़ास रोशनी। इसी तरीके से जो कौमें होती हैं उनकी नफ्सियात की तश्कील जो है उसमें ज़बान की अहमियत गैर मामूली है। और वही बात कि जैसी कौम की आदात होती हैं वैसी ही ज़बान जो है उनकी ज़ाहिर होती है। और ज़बान की अहमियत कैसी है, उन्होंने मिसाल भी दी है कि बड़े सग़ीर में अंग्रेज़ आए तो अंग्रेज़ों की जो है वो तोप ने और उनकी जो है वो गन ने मुसलमानों को इतना मजरूह नहीं किया जितना उनकी जो आप कह लें कल्चरल आर्टिफैक्ट्स थे, उनकी जो ज़बान थी, उनका जो लिबास था, उसमें तब्दीली पैदा की। और ज़बान से गोया पूरी शख्सियत बदल जाती है। और अगर आपने देखना हो ना कि एक यानी ज़बान बदलना, और ज़बान नहीं, ज़बान का सिर्फ स्क्रिप्ट बदलने से कौम बदल जाती है, तो ये पिछली सदी में ये वाकया हो चुका है ना, तुर्की में हो चुका। अतातुर्क ने ये किया, ज़बान नहीं बदली, ज़बान में ठीक है उसको बहुत ज़्यादा लैटिनाइज कर दिया, फ्रेंच से के अल्फाज बहुत डाल दिए, और उसको जो हमारे यहाँ आप समझ लीजिए कि वो अरबी जो रस्मुल ख़त था वो ख़त्म करके दूसरा रस्मुल ख़त ले आए, तो अब वो आप पहचान ही नहीं सकते। यानी अगर आप इस्तांबुल जाएं और आप जो है वहाँ की मस्जिद का को देखें, गली मोहल्ले की मस्जिदें भी देखें, वहाँ कतबे लगे हुए होंगे, तो अगर आप अरबी जानते हैं और फारसी जानते हैं तो आप कुछ 60-70% आप समझ लेंगे वो टर्किश ज़बान, आप 60-70% वो उस अरबी रस्मुल ख़त में लिखी हुई है तो आप समझ लेंगे। लेकिन वही चीज़ अब जो उनके अपने जो स्क्रिप्ट में लिखी जाएगी तो आपको बिल्कुल पता ही लगेगा कि फ्रेंच है क्या चीज़ है। तो यानी स्क्रिप्ट से इतना फ़र्क पड़ जाता है, रस्मुल ख़त से इतना फ़र्क पड़ जाता है, खुजा ये कि आप किसी कौम की ज़बान बदल दें। और ये बात हम किसी तासुब से नहीं अर्ज़ कर रहे, ये बात बहुत सहूलत से कही जा सकती है कि इस वक्त जितना भी दीनी ज़खीरा है सबसे बढ़कर तो अरबी में है, लेकिन उसके बाद अगर दीनी ज़खीरा या दीनी इल्म किसी ज़बान में है तो वो उर्दू ज़बान है। और बल्कि ये बात भी कही जा सकती है कि बहुत से उलूम हैं ख़ासतौर पर तफसीर का इल्म है, अगर आप तफसीर का इल्म देखें और बर सग़ीर में देखें कि इसमें किस किस रंग और किस किस मिजाज की तफसीर लिखी गई है तो वो आपको अरब दुनिया में नहीं मिलेगी। यानी जितनी वैरायटी, जितना तनवो और जितनी खूबसूरती और जितनी गहराई भी यहाँ पर आपको मिलेगी वो और नहीं मिलेगी। और भी कई उलूम ऐसे हैं कि जिसमें बर सग़ीर जो है, मसलन अगर आप, अब तो खैर उन चीज़ों पर तवज्जो कम हो गई, लेकिन बर सग़ीर में जो खैराबादी स्कूल था, जो माकूलियात पर जिनकी जिनका ज़ोर था, तो आप उनका कलाम देखें तो उसकी कोई नज़ीर पूरे आलम इस्लाम में नहीं पाई जाती। तो मैं ये सारी गुफ्तगू आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ ये बताने के लिए कि ज़बान की अहमियत बहुत ज़्यादा है और हमारे लिए उर्दू ज़बान पर हमें तवज्जो देनी चाहिए। अंग्रेज़ों के ज़माने में हज़रत थानवी अलैहिर्रहमान ने बाकायदा फतवा दिया था और इसी हवाले से फतवा दिया था कि उर्दू ज़बान जो है उसकी अहमियत है और दीनी अहमियत है, तो ये हमें इसको समझना चाहिए कि आप देखें ना, हमने अरबी से इतना नहीं किया, ठीक है हमारी बदकिस्मती, हमारे यहाँ जो इस्लाम का वर्जन आया वो ज़रा ऐसा नहीं था, यानी बहुत सी जगह थी जहाँ पर इस्लाम गया है और उसने उनकी ज़बान बदल दी। यानी अफ्रीका के बहुत से ममालिक हैं, मिस्र है, अलजायर है, तूनस वगैरह है, यहाँ की ज़बानें अरब नहीं थी, अरबी ज़बानें नहीं थी, लेकिन ये बिल्कुल अरब बन गई। लेकिन हमारी बदकिस्मत ये है कि यहाँ पर ये नहीं हो सका और हमारे यहाँ जो हमारी ज़बान थी वो उस तरीके से, ठीक है उलमा ने उसका अलम उठाया और खवास ने उस खवास उसको लेकर चले, और ये उलमा की गैर मामूली खिदमत है कि उन्होंने उस अरबियत को और वो जो ज़बान है उससे ताल्लुक़ को मुनक़ते नहीं होने दिया। तो हमने देखे ना कि अरबी से हम महजूब हुए तो आप देखिए कि कितनी बड़ी नेमत से हम महरूम हो गए, कितनी बड़ी तरह से इल्मी से हमने अपने आप को दूर कर दिया। फिर उसके बाद हमारे यहाँ जो है मटीरियल बहुत पैदा हुआ फ़ारसी में, तो हमने फिर फ़ारसी से भी, यानी फ़ारसी से बेइतनाई तो अब कोई 70-80 साल पुरानी बात है ना, उससे पहले तो फ़ारसी लोग जानते ही थे, लेकिन अब ज़ाहरी बात है कि फ़ारसी जानने वाले लोग बहुत थोड़े रह गए। तो पहले हमने अरबी को छोड़ा, फिर फ़ारसी को छोड़ा, तो अब अगर हमने उर्दू को भी पकड़ के ना रखा और उर्दू पर हमने तवज्जो ना दी तो इसका शदीद अंदेशा है कि हमारी जो अगली नस्लें हैं वो दीनदार नहीं रह पाएंगी। और अंग्रेज़ी ज़बान पे अगर आपका मदार होगा तो इसका तजर्बा लोगों को है जो लोग लिटरेचर पर निगाह रखते हैं ना, दीनी लिटरेचर पर, तो आपको पता लगेगा कि ज़्यादा अच्छी ज़बान लिखने वाले मुसलमान जो लोग हैं इस ज़माने में, वो लोग की जो अच्छी ज़बान लिखते हैं उनका डिक्शन अच्छा है और वो ऐसी ज़बान है कि जो नौजवानों को पढ़ने के लिए दी जा सकती है, उसमें उनको लज्जत भी मिलती है, अक्सर व बेशतर वो सही उल फिक्र लोग नहीं होते,
और उसका सबब क्या है, उसका सबब है कि वो ज़्यादातर लिटरेचर के लोग होते हैं, ज़बान उनकी अच्छी है, लिटरेचर से हैं, फिर उनकी ओरिएंटेशन रिलीजियस है तो वो कुछ मज़हबी किताबें लिख देते हैं, लेकिन फिर उसके अंदर फिर वो सारे असरात उनकी तालीम के, तरबियत के, उस ज़बान के आ जाते हैं। तो और जो सही उल्फिक्र लोग हैं वो उस तरह की ज़बान लिख नहीं पाते। मैं अंग्रेज़ी की बात कर रहा हूँ कि ये बड़ा डिलेमा है कि आपसे कोई पूछे ना कि भाई इस वक्त अंग्रेज़ी में फ़लाँ शख्स है, वो नौजवान है, वो सीरत पर किताब पढ़ना चाहता है, तो आपको लगेगा कि भाई अच्छी है सीरत पर किताब जिसकी ज़बान भी अच्छी है, तो आप शायद कहेंगे कि मार्टिन लिंक्स की किताब है, द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन वो अफकार उनकी गड़बड़ हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, परेनियलिज़म है, उनके अफकार में बहुत से मसाइल हैं, तो ये एक प्रॉब्लम है जो पैदा हो गया। तो उर्दू ज़बान पर तवज्जो देना ये बहुत अहम है, और अगर जो भी हम टूटी फूटी यहाँ खिदमत करने जा रहे हैं, अगर अल्लाह ताला इसको मुकम्मल करवा दे, तो वो इससे मतलब उर्दू ज़बान, उसकी अहमियत और ज़बान का एक ज़ौक़ जो है वो पैदा होना, यानी अल्लाह करे उसकी तरफ तवज्जो हो जाए हम सब की, तो ये इसका एक दीनी फ़ायदा है, यानी उर्दू ज़बान को अहमियत देना एक दीनी फ़ायदा ये बात रखती। तो ये मैंने कुछ बातें अर्ज कर दी थी पहले, यानी ये जो मीडियम है इसके हवाले से, और फिर जो है ये अपना जो उर्दू ज़बान है और जो हम तर्जुमा पढ़ने जा रहे हैं उसके हवाले से। अब अगर दो तीन मिनट की ब्रेक कर लें, बादल जी अब ये तजर्बा ही होता है इसमें, पता नहीं बच्ची रहने दें। माइक तो है पड़े हुए, मैंने उससे चालू नहीं पा रहा था, हमने लगा के देखा था ना, तो वो माइक तो पड़े हुए हैं। अब ये माइक में आवाज आ रही है, पता करने की आवाज माइक में में आ रही है, आवाज आ रही है, मैं
देख ले आवाज़ आ रही है उसमें से, माइक में आवाज़ आ रही है। जी वैसे आवाज आ रही है, डायरेक्ट जिसका पहले था उसका कब आए तो कब लेते हैं उसका, मुझे पता नहीं हो सकता आवाज आए ना इसमें से जी। ये तो भाई चलो जी अब आ रही है बस। ठीक है अच्छी बात है जी। मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था कि ये चूँकि पहली मरतबा ये काम हो रहा है तो अभी शुरू में इसमें कुछ मसाइल होंगे। अब मैं तमहीद के तौर पे चाहता हूँ कि कुरान मजीद का हम चूँकि यहाँ मुताला करने जा रहे हैं तो इमाम गज़ाली अलैह रहमा उनकी जो मारकतुल आरा किताब है, उनका जो मैग्नम ओपस है इहया उलूमुद्दीन, उसका जो पहला रुब है ना रुबुल इबादात, उसमें कुरान मजीद और उसकी तिलावत के आदाब पर इमाम ने गुफ्तगू की है। तो उसमें उन्होंने बयान किया है कि कुछ जो है आमाल ज़ाहिर हैं तिलावत के, कि ज़ाहरी तौर पर तिलावत जो की जाए तो उसके कुछ आदाब हमें मंजूर रखने चाहिए। और फिर एक और बाब है उसमें से कुछ चीज़ें मैं चाहता हूँ हम थोड़ी सी देख लें, वो है फ़ी आमाल बातिन फिर तिलावा वही आशरा, कि कुरान मजीद जो है वो उसकी तिलावत जब की जाए तो उसमें जो आमाल बातिन हैं वो क्या होने चाहिए। उसमें कुछ चीज़ें बताते हैं, 10 चीज़ें बताते हैं, मैं बस इख्तसार के साथ बात करता हूँ, ठीक है जी। तो कहते हैं कि जी पहली चीज़ क्या है, फहम असलिल कलाम, कि इस पहली बात तो ये है कि ये जो कलाम है इसकी असल क्या है, इसका मकाम व मर्तबा क्या है, कि ये अल्लाह का कलाम है। यानी कुरान मजीद का जो सबसे बड़ा तारुफ है वो क्या है कि ये कलाम अल्लाह है, ये उसका तारुफ भी है और ये उसकी सबसे बड़ी मदह भी है, सबसे बड़ी फजीलत दी गई है, ये अल्लाह का कलाम। तो कुरान मजीद की जब हम तिलावत करें या अब हम इसको पढ़ें या इसके पढ़ने का हम आगाज़ कर रहे हैं तो पहला बातनी अमल ये है कि हम जो है वो इसकी अजमत को, इसका जो उलुव है उसको समझें, उसको सामने रखें, और आगे फिर उसकी तफसील है, मैं तो बस इशारात कर रहा हूँ। नंबर दो क्या है, अत्ताज़ीम लिल मुतकल्लिम, कि देखें कलाम की अजमत जो है वो मुतकल्लिम से होती है ना। यानी आप मिसाल के तौर पे आपके सामने कोई शेर पढ़ा जाए और आप उससे कोई मुतासिर ना हो, आपको लगे कि हल्का सा शेर है, लेकिन फिर आपको बताया जाए कि भाई ये तो मीर का शेर है या ये गालिब का शेर है या इकबाल का शेर है, तो आप तवज्जो करेंगे कि नहीं नहीं मैं अब फिर गौर करता हूँ, ये एक बड़े आदमी का शेर है तो यकीनन इसके अंदर कोई बड़े मानी होंगे जो मैं समझ नहीं सका। और इसके बरक्स अगर कोई शेर आप सुने और बड़े वाह वाह करें लेकिन आपको बताया जाए कि बहुत ही कोई थर्ड क्लास किस्म का कोई शायर है जिसका ये शेर है, तो फिर आपको शर्मिंदगी होती है इससे, कि इसका मतलब ये है कि शायद मेरा ज़ौक इतना पस्त हो गया है कि मुझे इतने घटिया शायरों का शेर जो है उससे भी हज़ महसूस हो रहा है, लज्जत महसूस हो रही है। तो इसका मतलब क्या है कि ये हम जो भी कलाम सुनते हैं या पढ़ते हैं तो वो जो उसमें मुतकल्लिम होता है ना उसका असर शामिल होता है और उसी हिसाब से हम किसी भी कलाम को वेटेज देते हैं। यानी आपके सामने एक जुमला बयान किया जाए, एक इबादत बयान की जाए और आप कहें कि यार ये तो बड़ी अजीब सी बात लग रही है, कुछ अपने समय में नहीं आ रही, तो फिर आपसे कहा जाए कि भाई ये तो कुरान की आयत में पढ़ रहा हूँ। कोई चीज़ आपके सामने लाई जाए और आप कहेंगे अच्छा ये तो बड़ी मुझे तो समझ में नहीं आ रही, बड़ी अजीब गरीब सी चीज़ है, बड़ी यानी मोहम्मद सी चीज़ है, वो कहें भाई ये हदीस में बयान कर रहा हूँ, तो एकदम आदमी तौबा करता है, इस्तग़फ़ार करता है कि भाई गलती हो गई, बिल्कुल गलत है, मैं अपने ऊपर शुबा करूँगा और अपनी सलाहियत पर जो है मुझे जो है वो होगा कि मैंने बात सोची कैसे। तो कहने का मतलब ये है कि जो मुतकल्लिम है ना उसकी ताज़ीम,
और होनी चाहिए, और फिर वो कहते हैं कि भाई उसकी अज़मत का एहसास होना चाहिए। और ये बात कि जो ये कलाम मैं पढ़ रहा हूँ ये किसी बशर का कलाम नहीं है बल्कि ये अल्लाह ताला का कलाम है। और फिर इमाम जो है वो सूरह वाकिया की आयत लेकर आए हैं कि ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, ये इसको नहीं छू सकते मगर बहुत ही पाकीज़ा। तो कहते हैं कि जिस तरीके से जो जो इस कुरान मजीद की ज़ाहरी जिल्द है इसको नहीं छू सकता कोई आदमी जो पाक ना हो, तो कहा इसी तरीके से इस कुरान का जो बातिन है वो मुनकशफ नहीं होता, वो ज़ाहिर नहीं होता उस शख्स पर कि जो बातनी तौर पे नापाक है जिसके अंदर जो है वो नजासत है। तीसरा वो कहते हैं कि हुदूदुल क़ल्ब व तर्क हदीसुल नफ्स, इंसान जब कुरान पढ़े या कुरान सुने तो वो दिल के साथ मुतवज्जे हो और ऐसा ना हो कि उसका जहन इधर उधर घूम रहा है, उसका दिमाग इधर उधर जा रहा है, वो तसव्वुरात में जो है वो लगा हुआ है। तो वो इसी वजह से फिर आगे कहते हैं कि भाई जो हमारे सलफ़ थे तो वो कुरान मजीद को जब पढ़ते थे या सुनते थे तो बिल्कुल पूरी तवज्जो के साथ सुनते थे। नंबर चार, चौथा अदब बयान करते हैं अत तदब्बुर। और वो कहते हैं कि एक तो हुज़ूरुल क़ल्ब है ना, लेकिन उसके साथ एक और चीज़ भी है, और वो क्या है, वो तफक्कुर है। और क्या मतलब है इसका कि इंसान जब कुरान सुन रहा हो या पढ़ रहा हो तो उसका जहन जो है वो कुरान के अलावा किसी और चीज़ की तरफ मायल ना हो। और वो कहते हैं कि ये कुरान मजीद की जो किरात है उसका मकसूद ही तदब्बुर है, इसीलिए जो किरात है वो भी कही गई है कि तरतील के साथ की जाए। यानी अगर एक बामानी कलाम आप पढ़ रहे हैं तो ठहर ठहर के पढ़ेंगे, समझ समझ के पढ़ेंगे। तो इसीलिए कहा है कि जो ठहर ठहर कर पढ़ने का हुक्म दिया गया है ये बजाय खुद इस तरफ रहनुमाई करता है कि हमें कुरान मजीद को तदब्बुर के साथ पढ़ना चाहिए, गौर व फिक्र के साथ पढ़ना चाहिए। और उसके बाद फिर कहते हैं अत्तफ़हुम, और फिर आगे वो यानी उसकी मिसालें देते हैं ना खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से कि बाज़ औक़ात ऐसा हुआ है कि एक ही आयत को आप पूरी रात नमाज में क़यामुल लैल में दोहराते रहे। वो मशहूर हदीस है यानी इन तुअज़्ज़िब हूँ फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, कि बेशक अगर तू इनको अज़ाब दे दे तो तेरे ही बंदे हैं और अगर तू इनको माफ़ कर दे तो तू ज़बरदस्त है, ये तो रोक नहीं सकता। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की मोहब्बत में और अपनी उम्मत के लिए शफकत के हवाले से पूरी रात ये आयत आप दोहराते रहे। इसी तरह और बहुत से सहाबा ताबईन उनका तस्करा किया है, वो भी बाज़ात एक आयत ही को दोहराते चले जाते थे और पूरी पूरी रात गुजार देते। पांचवा अदब वो बताते हैं अत्तफ़हुम। तफ़हुम क्या है कि इंसान जो भी आयत पढ़े तो उसमें जो कहते हैं कि उस पर गौर करे, तवज्जो करे। और फिर कहते हैं कुरान मजीद में अल्लाह ताला की सिफात बयान हुई हैं, उसके अफ़ाल का ज़िक्र है, अंबिया के अहवाल का ज़िक्र है, और फिर जो मुकज़्ज़िबीन हैं उनके अहवाल का ज़िक्र है, और फिर इस बात का ज़िक्र है कि भाई उनको कैसे हलाक किया गया, और फिर अल्लाह के अवामिर और ज़वाजिर का तस्करा है, और फिर जन्नत और जहन्नुम का तस्करा है। तो कह रहे हैं कि भाई हर जो एक कलाम है ना उसके लिए एक ख़ास पोजीशन दरकार है, एक ख़ास जगह पर रह कर उसको समझने की ज़रूरत है, उस पर जो है वो तवज्जो देकर आगे इन तमाम चीज़ों की मिसालें दे रहे हैं। छठा अदब कहते हैं वो क्या है, अत्तखल्ली अन मवानिल फहम, कि फहम के जो मवाने हैं उनसे अपने आप को खाली करना। यानी अभी जो पहले कहा है तदब्बुर, और उसके बाद जो है उन्होंने कहा है कि तदब्बुर, और उसके बाद तफहम, और अब वो उसके बाद वो कह रहे हैं कि भाई इनके कुछ मवाने भी हैं। अब वो मवाने क्या हैं, अब वो कुछ बयान कर रहे हैं कि कुछ मवाने हैं वो जो है चार बयान कर रहे हैं। पहला क्या है कि इंसान की सारी तवज्जो जो है वो मखारिज पर हो, ठीक है, कुरान मजीद पढ़ना चाहिए सही जो है मखारिज के साथ, और जो आप समझ लीजिए कि रुमूज़ व अकाफ़ हैं उसके साथ पढ़ना चाहिए, लेकिन एक मामला ये हो कि इंसान का कुल मकसूद ये बन जाए कि तज़ईन करना आवाज़ की, वो भी हुक्म दिया गया है सय्यदुल कुरान बि असवातिकुम, और अच्छी आवाज़ से कुरान पढ़ना चाहिए, लेकिन एक मामला ये है कि सारी तवज्जो सारा फोकस इस पर हो जाए और समझ फहम और तवज्जो जो है वो ना रहे। तो वो कहते हैं कि ये बहरहाल ख़तरनाक बात है। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि आदमी ख़ास तौर पे जो अकायद का मामला है ना उसमें बस वो
चीज़ों को सुनता रहे तकलीदन, खुद तवज्जो ना करे, खुद गौर ना करे। अगर आपको मालूम हो कि जो तकलीद का मामला है वो अहकाम में है, ठीक है, वो फिक्र के अंदर है, जो अकायद का मामला है उसमें तकलीद रवा नहीं है। यानी ये बात कि भाई अल्लाह को क्यों मानते हैं, बस फ़लाँ साहब ने बताया कि अल्लाह को मानना है। हाँ, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पे मानते हैं, ज़ाहिर बात वो तो अल्लाह के नुमाइंदे हैं ना, लेकिन वैसे इसके अंदर जो है वो तकलीद नहीं है। इसको आपको गोया खुद समझना है और आपको गोया जो है इनमें हकीकी इसका हासिल करना है। तीसरा वो कहते हैं कि इंसान यानी क्या चीज़ माने है फहम में, वो ये है कि इंसान जो है वो गुनाहों पर मुसिर हो और इसी तरीके से वो तकब्बुर में मुब्तला हो या जो है वो हवाए नफ्स में मुब्तला हो। तो कहते हैं कि ये चीज़ भी जो है वो इंसान को कुरान मजीद पर तदब्बुर और तफाहुम से रोक देती है। नंबर चार, जो चौथा माने है वो क्या है, वो कहते हैं कि इंसान जो है बस हर जो आयत है उसका एक ज़ाहिरी जो है तफसीर को ले ले और बस वो ये कहे कि भाई जितना कुछ बयान हो चुका यानी सहाबा ने बयान कर दिया तो उस पर इक्तफा कर ले और रुक जाए और फिर उस पर खुद गौर व फिक्र न करे। तो वो कहते हैं कि ये ठीक नहीं है रवैया। अब क्योंकि ये मसला बड़ा सेंसिटिव है, इसी से तफसीर के राय का मामला निकलता है, तो इमाम साहब ने फिर ये जो आदाब बातनी बताए हैं तो छोटी सी एक फसल लिखी है तफसीर के राय के हवाले से। वहाँ वो बताते हैं कि हर राय जो है वो मज़मूम नहीं होती, हर तफसीर के राय मज़मूम नहीं होती, उसकी एक तफसील है। यानी वो असल में इमाम साहब ये कहना चाह रहे हैं कि अगर ऐसा होता तो फिर तो कुरान मजीद की एक तफसीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दी, ठीक है, और चले आप मज़ीद लिवरेज दे देते और आप कहते कि भाई जो है सहाबा किराम को हक है। तो उसका मतलब ये है कि भाई फहम कुरान या कुरान मजीद के हवाले से मामलात बंद हो जाते ना, कि भाई ये जो है वो आप समझ लीजिए मरफूआत हैं और ये मौकूफ़ात हैं कुरान मजीद के हवाले से, उसके बाद कुरान मजीद पे तदब्बुर का रास्ता बंद हो जाता। तो ऐसा नहीं है ना, इस उम्मत के जो बड़े दिमाग हैं उन्होंने कुरान मजीद पर गौर व फिक्र किया है, कुरान मजीद से इस्तेमाल किए हैं, और जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक तवील हदीस है ना सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिसके रावी हैं जामे तिर्मिज़ी में, वो है तो आपने सुना है कि ला तनक़ज़ी अजाइबुहु, इस कुरान के अजायब कभी ख़त्म नहीं होंगे। ये बात ठीक है कि कोई ऐसी बात कुरान मजीद की कोई ऐसी तावील नहीं मानी जाएगी जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तफसीर या तावील या सहाबा की बताई हुई तफसीर व तावील से टकराने वाली है। लेकिन तनव्वो तो हो सकता है ना, तो एक होता है इख्तलाफ तजाद वाला, तो तजाद वाला इख्तलाफ तो पसंदीदा नहीं है, लेकिन जो तनव्वो वाला इख्तलाफ है वो बहरहाल बाकी रहेगा। उसकी बुनियाद पर लोग इस कुरान मजीद पर गौर व फिक्र करते रहेंगे, तदब्बुर करते रहेंगे और इसके जो एक ऐसे बहरे बेकनार है उससे जो है नए नए मोती निकाल के लाते रहेंगे। ये छठा था, यानी छठा अदब क्या था कि जो मवाने हैं ना फहम के उनसे अपने आप को पाक कर। सातवां क्या है, कहते हैं वो एक तख़सीस का मामला है। यानी एक तसव्वुर ही हो सकता है कि इंसान ये कहे कि अच्छा ये कुरान मजीद की जो आयत है ये इसमें मुनाफिकीन से खिताब है, इसमें मुशरिकीन से खिताब है, इसमें तस्करा मुशरिकीन का हो रहा है, इसमें कुफार का हो रहा है, इसमें मुकज़्ज़िबीन का हो रहा है, तो गोया इसमें मेरा क्या लेना देना, यानी इसमें मुझसे तो गुफ्तगु हो नहीं रही और जैसे मुझसे ये कुरान मजीद मुखातब ही नहीं है। आपको पता है कुरान मजीद को फी ज़माना एक ख़ास उसलूब है, एक ख़ास स्कूल ऑफ थॉट है, इसमें इस बात पर बहुत फोकस किया है कि कुरान मजीद की हर आयत जो है वो ख़ास है जब तक कि उसके जिसको आम करना या उसकी तामीम का कोई करीना ना हो। तो ये बिल्कुल एक जदीद तसव्वुर है, पहले ये होता था कि कुरान मजीद की हर जो आयत है वो आम है जब तक कि उसकी तख़सीस का कोई करीना ना हो। फला चीज़ें हैं, हाँ ठीक है, ये शायद ये हुक्म जो था इज़न सलफ़ल अशरुल हुरुम फ़क़्तुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम, ठीक है, कुछ जगहों पर कहा जाएगा कि जहाँ एक ख़ास मुतय्यन मुशरिकीन मुराद है, लेकिन आप हर चीज़ को ही मखसूस करते चले जाएँ तो इसका मतलब तो ये हुआ कि फिर आप कुरान मजीद को बिल्कुल इररेलीवेंट कर रहे हैं। यानी इसका मतलब है कुरान मजीद का एक बड़ा पोर्शन ऐसा है कि मुझसे उसका कोई लेना देना नहीं। इसीलिए वो आगे कुछ अकवाल भी नकल करते हैं। मोहम्मद बिन काब अल कुरजी का एक कॉल है, कहते हैं कि मन बलगहुल कुरान फ़कान नमा कल्लमहुल्ला, कहा कि जिस तक कुरान मजीद पहुँच गया गोया अल्लाह ताला ने उससे कलाम किया। और फिर वो आयत भी लेकर आए, वो ओहिया इलैया हाज़िल कुरान
لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغْ, جس تک بھی یہ قرآن پہنچ جائے, ٹھیک ہے. اس وجہ سے یعنی انسان کو چاہیے کہ جب وہ قرآن پڑھے تو وہ یہ دیکھے کہ جیسے قرآن مجھ سے مخاطب ہے, مجھ سے کلام کر رہا ہے. آٹھواں ادب وہ بتا رہے ہیں تأثر, یہ بہت اہم ہے. تأثر کیا ہے؟ وَهُوَ أَنْ يَتَأَثَّرَ قَلْبَهُ بِآثَارٍ مُخْتَلِفَةٍ بِحَسْبِ اخْتِلَافِ الْآيَاتِ. کہتے ہیں قرآن مجید میں جو مختلف آیات آئی ہیں اس کے حوالے سے اس کے قلب پر تأثر بھی ہونا چاہیے. یعنی قرآن مجید کا حق یہ بھی ہے کہ ہم اس پر ایمان لائیں, تسلیم, پھر یہ بھی ہے کہ تعمیل, ہم اس پہ عمل کریں, پھر یہ بھی ہے کہ ہم تفہیم اس کو سمجھیں, لیکن اس کے ساتھ ایک اور اہم چیز کیا ہے کہ ہم اس سے متاثر ہوں, اور اسی کو کہہ رہے ہیں تأثر. اب وہ کہتے ہیں قرآن مجید میں جیسی آیتیں ہیں, جب رحمت کی آیات ہیں تو رحمت سے انسان طلب کرے, مغفرت کی آیات ہوں مغفرت طلب کرے, اللہ کے عذاب کا تذکرہ ہے تو اللہ کے عذاب سے پناہ مانگے, جنت کا تذکرہ ہے تو جنت طلب کرے, جہنم کا تذکرہ ہے تو جہنم سے پناہ مانگے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تأثر ہے, یہ قرآن مجید کے پڑھنے کا آٹھواں ادب. نواں کہتے ہیں کہ الترقی. الترقی کیا ہے؟ کہ انسان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کیا ہے کہ انسان جب اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ کلام سنے تو پھر وہ کیا کرے, وہ اپنے آپ کو بلند کرے, یعنی اپنے آپ کو اونچا کرے اور اپنی جو ہے آپ کہہ لیجیے مرتبے کو بلند کرے اور آگے بڑھتا چلا جائے اور وہ جو اللہ کے قرب کی منزلیں ہیں وہ طے کرے. اور آخری چیز کہتے ہیں وہ کیا ہے؟ التبری. اور وہ کیا ہے کہ انسان جو ہے وہ یہ سمجھے کہ حول و قوت اللہ کے سوا کسی اور کے لیے نہیں ہے, اور اگر میں قرآن پڑھ رہا ہوں اس سے کوئی فائدہ اٹھا رہا ہوں اور اس سے میرے ایمان کو جلا مل رہی ہے تو اس میں گویا میں اپنا تزکیہ نہ کروں. تزکیہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ میں اپنے آپ کو پاک باز نہ گردانوں, بلکہ میں یہ سمجھوں کہ بھائی یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے جو مجھ پر ہوا ہے. اور اسی طریقے سے یعنی جب صالحین کا تذکرہ ہو, ان کی مدہ ہو, تو میں بلا وجہ میں یہ نہ سمجھوں ایک جعلی آدمی بن کے کہ جیسے میرا تذکرہ ہو رہا ہے, اور جب منافقین کا اور مکذبین کا اور ظالمین کا تذکرہ ہو رہا ہو تو میں یہ نہ سمجھوں کہ بھائی میں تو اس سے بری ہوں. ہو گیا انسان اپنے نفس کو ہر وقت مقام تہمت پر رکھے. تو یہ کچھ آداب ہیں جو شاہ جو امام غزالی علیہ رحمہ نے احیاء علوم الدین میں جو ہے کچھ آداب بیان کیے. اب یہ جو ترجمہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کل سے, اس کا باقاعدہ ہم آغاز کریں گے. تو جس طرح میں نے عرض کیا شاہ عبد القادر صاحب محدث دہلوی کا یہ ترجمہ ہے, اور یہ بہت غیر معمولی ترجمہ ہے. اس کے بعد جتنے بھی ترجمے اردو زبان میں کیے گئے تقریباً سب کا سورس یہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت معروف اور متداول ترجمہ جو ہے شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب کا ہے, اور جس پر کچھ حواشی ان کے ہیں, باقی زیادہ تر حواشی جو ہیں وہ مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب کے ہیں. وہ بھی اسی ترجمے سے جو ہے مستفاد ہے, اور وہ خود کہتے ہیں کہ جو حضرت ہیں حضرت شاہ صاحب اصل میں ان کا ترجمہ, ان کے ترجمے کی موجودگی میں کوئی ترجمہ کرنا بعض گستاخی یا سوء ادب ہے, لیکن چونکہ کچھ وقت گزر گیا, کچھ محاورات بدل گئے, تو اس وجہ سے میں نے کچھ تھوڑی سی اس کی تسہیل کی کوشش کی ہے. اور یہ جو ترجمہ ہے یہ بہت معروف ہے حضرت شاہ عبد القادر دہلوی, ان کا مختصر تعارف میں چند باتیں عرض کر دیتا ہوں. یہ حضرت شاہ صاحب شاہ ولی اللہ صاحب کا جب انتقال ہوا تو ان کے جو بڑے صاحبزادے تھے جانشین شاہ عبدالعزیز, ان کی عمر جو ہے وہ 17 سال تھی, اور باقی تینوں صاحبزادے ان کی عمر جو ہے وہ اور 2-2 سال کے فرق سے اور چھوٹی تھی. تو شاہ عبد القادر صاحب کی ولادت جو ہے وہ 1753 عیسوی میں ہوئی اور وفات جو ہے 1814 میں ہوئی. اور آپ نے جو ہے وہ اپنے بڑے بھائی سے جو ہے تعلیم حاصل کی, پھر صرفہ نقشبندیہ میں شیخ عبدالعدل دہلوی سے بیعت جو ہے وہ ہو گئے, اور پھر جو اپنے والد صاحب کا ان کا کام تھا جو تجدیدی کام تھا اور خاص طور پہ قرآن مجید کی خدمت کے حوالے سے ان کا معاملہ تھا, اس کو لے کر آگے چلے اور قرآن مجید کا جو ہے وہ لفظی ترجمہ کیا. اور پھر یہ ویسے بہت زیادہ خلوت پسند تھے اور عزلت پسند تھے, بہت زیادہ بس ہر وقت قرآن مجید پڑھنا پڑھانا, اس کی تعلیم اسی میں لگے رہتے تھے. تو مفتی شفیع صاحب علیہ رحمٰن نے لکھا ہے نا کہ ان کے اپنے کچھ بعض بزرگوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ شاہ صاحب نے مسجد اکبر آبادی میں 40 برس اعتکاف کی حالت میں ترجمہ قرآن تحریر کیا. تو بڑے عالم تھے, ان سے استفادہ کرنے والوں میں ان کے شاگردوں میں مولانا عبدالحی صاحب
और जो दामाद थे शाह अब्दुल अजीज़ साहब के, फिर मौलाना जो है शाह इस्माइल शहीद, फिर जो है मौलाना फजल हक जो है वो खैराबादी, फिर सैयद अहमद शहीद, शाह मोहम्मद इसहाक वगैरह वगैरह, ये लोग थे। और जैसे ये जो तर्जुमा है इसके बारे में बहुत से मदहिया कलाम बहुत से लोगों ने बयान किए हैं, इसका वक्त नहीं है कि मैं यहाँ पर दोहराऊँ, लेकिन बहरहाल ये एक तर्जुमा मैंने अर्ज़ किया है कि बहुत मुतदाविल था, बहुत फैला हुआ था। और जैसे इजाज़त हदीस होती है ना, तो एक ज़माने तक गोया उनके इस तर्जुमे को असाज़दा पढ़ाते थे और उस तर्जुमे की इजाज़त भी देते थे। और मौलाना अली मियाँ ने लिखा है कि उनके जो वालिद का जब तस्करा लिखा है ना सैयद अब्दुल हई साहब, तो कहते हैं कि उनकी जो नानी थी सैयदा हुमैरा, उनको हज़रत शाह अब्दुल कादिर साहब की साहिबजादी ने शायद हज के मौके पे उनसे मुलाकात हुई, तो शाह साहब की साहिबजादी ने जो है वो इनकी नानी को जो है वहाँ पे इसकी इजाज़त दी, और फिर ये इजाज़त जो है इनको अपने जो है नवासे को यानी सैयद जो है अब्दुल हई को उन्होंने जो है उनकी नानी ने दी। इसी तरह तस्करा हो रहा है कि मौलाना अहमद अली लाहौरी अलैह रहमा जो है उनका भी जो दर्स होता था उसमें भी सामने उनके यही मुजीहुल कुरान होता था और तर्जुमा बकायदा याद करवाया जाता था। फिर बड़े सगीर में जो अहले हदीस हज़रात के बड़े आलिम हैं जिनको शेखुल कुल भी कहा जाता है, मियां नज़ीर हुसैन साहब मुहद्दिस देहलवी अलैह रहमा, तो वो दरस हदीस देते थे और दरस हदीस से पहले दो रुकू जो हैं वो मुजीहुल कुरान में से तलबा को पढ़ाया करते थे। तो बहरहाल इस लिहाज से ये जो तर्जुमा गैर मामूली है। बस आज हम इसके बाद जो है वो हज़रत शाह साहब ने जो इस पर मुकदमा लिखा है ना, बस उसको पढ़ते हैं, उसके बाद आज ख़त्म करते हैं नशिस्त को। कल से इंशाल्लाह सूरह फातिहा से हम इसका मुताला शुरू करते हैं। तो इसके शुरू में एक सफ़ा है, उसमें इन्होंने इसका जो है वह मुकदमा लिखा है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इलाही शुक्र तेरे एहसान का अदा करूँ किस ज़बान से, कि हमारी ज़बान को गोयाई दी अपने नाम कर और दिल को रोशनी दी अपने काम कलाम कर। यानी मुराद ये है कि अल्लाह तूने हमारी ज़बान को गोयाई दी इसलिए कि हम तेरे कलाम से इस्तेफादा करें, तेरे कलाम को बयान करें, उसको पढ़ें, उसकी तिलावत करें, और दिल को रोशनी दी अपने कलाम कर। ये पुराना उसलूब है कि हमारे दिल की रोशनी जो है वो अल्लाह तेरे कलाम की वजह से है, तूने अपना कलाम नाजिल किया ताकि हमारा दिल जो है वो नूरानी हो जाए। और उम्मत में किया अपने रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यानी एहसान है इस बात का कि तूने हमें अपने नबी मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है उम्मत में पैदा किया, जो अशरफ़ अम्बिया और नबी रहमत। क्या शुबा है इसमें कि आप तमाम अम्बिया से ज़्यादा शरफ वाले और नबी रहमत हैं, जिसकी शफात से उम्मीदवार हैं कि पावें दो जहान की नेमत। और इसमें क्या शुबा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात की हम सबको ज़रूरत है। इलाही इस नबी उम्मत परवर को अपनी रहमत से दर्जात आलिया नसीब कर, जो हद न हो किसी मखलूक की, कि अपने नबी जो है उम्मत परवर को ऐसे ऊँचे दर्जात दे जो तूने अपने किसी मखलूक में से किसी को न दिए हों, और किसी मखलूक और अपनी इनायत इस पर हमेशा अफजू रख। अफजू रख मतलब बढ़ती हुई रख, हर वक्त बढ़ती रहे दुनिया और आखरत, और इसके आले अतहार पर और असहाब किबार पर और इसकी उम्मत के उलमाए मुक्तदा पर और औलियाए बासफ़ा पर, सब पर आमीन या इलाहल आलमीन। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल, आपके असहाब, और फिर इस उम्मत के उलमा, और फिर औलियाए बासफ़ा, सब पर जो है ऐ अल्लाह तेरी इनायत हो, तेरी रहमत हो। बाद अज़ीं सुना चाहिए कि मुसलमान को लाजिम है कि अपने रब को पहचाने और इसके सिफात जाने और उसके हुक्म मालूम करे और मर्ज़ी और नामर्ज़ी तहकीक करे। बहुत साफ़ बात है कि हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी क्या है कि हम अपने रब को पहचाने और उसकी पहचान, उसकी पहचान, उसकी ज़ात को तो हम जान नहीं सकते, उसकी गुनाह को तो हम उसकी सिफात को पहचानेंगे, और फिर क्या है, एक उसकी मार्फत है और फिर ये कि वो हमसे क्या चाहता है। यानी एक बात हमारे यहाँ कही जाती है ना, एक है अल्लाह को मानना और एक है अल्लाह की मानना। तो कहते हैं उसकी मर्ज़ी और नामर्ज़ी, किस चीज़ से खुश होता है, किस चीज़ से नाराज़ होता है। तहकीक करे कि बग़ैर इसके बंदगी नहीं, और मतलब क्या है कि इसके बग़ैर इंसान जिस मकसद के लिए पैदा किया गया है वो बंदगी है, वो कर नहीं सकता, और जो बंदगी न लावे वो बंदा नहीं।
یعنی جو بندگی نہ بجا لائے جس کام کے لیے اس کو پیدا کیا گیا ہے، اگر بندگی ہی نہیں کی آپ نے، عبادت ہی نہیں کی، تو پھر آپ کس بات کے بندے؟ اور اللہ سبحانہ کی پہچان آوے بتانے سے، یعنی کیسے پہچان ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی کچھ آپ سمجھنے بنیادیں تو انسان کے قلب میں رکھ دی گئی ہیں، لیکن تفصیل تو خارج سے دی جائے گی نا، بتائی جائے گی۔ آدمی پیدا ہوتا ہے محض نادان، سب چیز سیکھتا ہے بتانے سے۔ قرآن مجید کہتے ہیں نا کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے، کہ لا تعلمون شیئا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، پھر ہم نے تمہیں سماعت، بصارت اور دل دیا، اس کے ذریعے تم نے علم حاصل کیا۔ تو کہا کہ سب چیز سیکھتا ہے بتانے سے انسان کا، انما العلم بالتعلم، علم جو ہے وہ تعلم سے ہوتا ہے۔ اور بتانے والے ہر چند تقریر کریں اس برابر نہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ بتایا، یعنی ہما شما اور لوگ، کوئی وائس، کوئی عالم، کوئی مقرر، کوئی خطیب، کوئی مدرس، وہ بتائیں، وہ سمجھائیں کہ وہ جس نے خلق کیا ہے وہ بتائے۔ الا یعلم من خلق، کیا وہ نہیں جانتا جس نے خلق کیا ہے؟ اب کہتے ہیں کہ اس کے کلام میں جو ہدایت ہے دوسرے میں نہیں، پر کلام پاک اس کا عربی زبان ہے اور ہندوستانی کو اس کا ادراک محال، غیبت زبان دوسری ہے۔ اس واسطے اس بندہ عاجز عبد القادر کو خیال آیا کہ جس طرح ہمارے والد بزرگوار حضرت شیخ ولی اللہ ابن عبد الرحیم محدث دہلوی ترجمہ فارسی کر گئے ہیں سہل اور آسان، اب ہندی زبان میں قرآن شریف کا ترجمہ کرے۔ اپنا تذکرہ کر رہے ہیں کہ جس طرح والد صاحب نے جو ہے فارسی میں سہل آسان ترجمہ کیا ہے، تو اب ہندی زبان میں یہ خادم کوشش کرے۔ الحمدللہ کے سن 1205 میں میسر ہوا، یعنی 1205 میں اللہ کی توفیق سے یہ کام مکمل ہو گیا۔ اب کئی باتیں معلوم رکھیے۔ اول یہ کہ اس جگہ ترجمہ لفظ بلفظ ضرور نہیں، کیونکہ ترکیب ہندی ترکیب عربی سے بہت بعید ہے، یعنی لفظ لفظ کریں گے تو وہ جملہ سیدھا نہیں ہوگا، سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اگر بین ہی وہ ترکیب رہے تو معنی مفہوم نہ ہو، اصل بات تو یہ نا کہ معنی مفہوم ہو جائے تو وہ لفظ بن نہیں سکے گا، اس کی کوئی ترتیب ہی نہیں ہوگی، ربط ہی نہیں ہوگا۔ دوسرا یہ کہ اس میں زبان ریختہ نہیں بولی بلکہ ہندی متعارف، یعنی ریختہ پرانی جو ہندی بولی تھی، اردو کی ادبی بولی تھی، تو وہ ریختہ کہلاتی تھی ابتدائی فارم۔ تو کہتے ہیں میں نے وہ والی جو کلاسیکل زبان ہے وہ استعمال نہیں کی، بلکہ ایسی اردو ہے جس میں ہندی کی بھی کوئی آمیزش ہے، اس کے اسباب بھی ہیں نا، کیونکہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب نے بھی بیان کیا تھا کہ اپنی قوم کو دعوت دینا ضروری ہے اپنی قوم کی زبان میں۔ تو اب قوم جو زبان سمجھتی ہے، یعنی عربی اور فارسی میں جو ساتھ آمیزش والی اردو ہے وہ علماء جانتے ہیں، یا مسلمانوں کی زبان ہے، ہندوؤں میں وہ چیز رائج نہیں ہے اس طریقے سے، تو اب ان تک دعوت پہنچانی ہے، تو اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہندی متعارف جو ہے وہ میں نے اس میں کی ہے۔ تا عوام کو بے تکلف دریافت ہو، وہی بات عوام کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ ترجمہ آپ کو پتہ ہے نا عوام کے لیے کیا جاتا ہے، خواص یعنی علماء کو تو ترجمے کی ضرورت نہیں ہے نا، علماء تو عربی جانتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ تیسرے یہ کہ ہر چند ہندوستانیوں کو معنی قرآن اس سے آسان ہوئے، لیکن ابھی استاد سے سند کرنا لازم ہے، ابھی یعنی ابھی، کہتے ہیں کہ اس سے آسان تو ہو جائے گا لیکن اس کے باوجود استاد سے سند کرنا لازم ہے۔ یہ بات بہت اہم ہے، جب ہمارے کچھ علماء کہتے ہیں نا کہ بھائی ترجمہ قرآن بھی بہتر ہے کہ استاد سے پڑھا جائے، تو کچھ لوگ اس کا بہت مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اصل میں علماء اپنی اجارہ داری قائم کرنا چاہتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ترجمہ بھی ایک تو یہ ہے نا کہ بھائی ٹھیک ہے لفظ لفظ استاد سے پڑھیں، عالم سے پڑھیں، ایک یہ کہ رہنمائی ہو کہ جی ایک پڑھ لیا جی دو رکوع تین رکوع پڑھ لیے اور پھر جا کر جو ہے وہ ان کے سامنے سنا دیے اور اپنا فہم بیان کر دیا، ورنہ لوگ بالکل کوئی عجیب و غریب باتیں خود پڑھ پڑھ کے سمجھتے جاتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ جی استاد سے سند کرنا لازم ہے، اور وجہ کیا ہے، اول معنی قرآن بغیر سند معتبر نہیں، یعنی ہمارا جو دین ہے نا وہ اسناد کا دین ہے، اور محمد ابن سیرین علیہ رحمہ نے فرمایا تھا کہ آپ نے فرمایا نا کہ الاسناد من الدین، کہ جو اسناد ہیں یہ دین میں سے ہیں، ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء، اگر اسناد نہ ہو تو جو شخص چاہے جو بات چاہے کہہ دے۔ تو کہا کہ اول معنی قرآن بغیر سند معتبر نہیں، دوسرے ربط کلام ما قبل و ما بعد پہچاننا اور قطع کلام سے بچنا بغیر استاد نہیں آتا، یہ بات بہت اہم ہے کہ
بات پیچھے کیسے جڑی ہے، بات کے ساتھ کیا تعلق ہے. چنانچہ زبان عربی ہے، یعنی چنانچہ قرآن زبان عربی ہے، اور عرب بھی محتاج استاد تھے. یعنی عرب پڑھتے ہیں تو ان کو بھی استاد چاہیے نا، حالانکہ زبان تو ان کو آتی. چوتھے یہ کہ اول فقط ترجمہ قرآن ہوا تھا، بعد اس کے لوگوں نے خواہش کی تو بعض فوائد بھی متعلق تفسیر داخل کیے. اس فائدے کے امتیاز کو صرف فا نشان رکھا. اگر کوئی مختصر چاہے صرف ترجمہ لکھے، اگر مفصل چاہے تو فوائد بھی داخل کرے. باقی فوائد خط ہندی کہنے میں طول ہے، استاد سے معلوم ہوں گے. یعنی خط ہندی یا ہندی اسکرپٹ جب لکھا جائے گا تو اس کے ضوابط کیا ہوں گے، قواعد کیا ہوں گے. البتہ ہندی میں بعض چیزیں لکھتے ہیں کہ فارسی میں نہیں، اس سبب سے فارسی خواہ اول اٹکتا ہے، دو جز دیکھے تو ماہر ہو جاوے. یعنی جو آدمی صرف فارسی جانتا ہے جب اس کو پڑھے گا نا تو شروع میں ذرا اٹکے گا، لیکن اس کے بعد جب تھوڑا سا محاورہ ہو جائے گا تو پھر وہ چل پڑے گا. اور اس کتاب کا نام موزی قرآن ہے، یہی اس کی صفت ہے، موزی یعنی وضاحت کرنے والی، کھولنے والی. اور یہی اس کی تاریخ ہے 1205، یہ آپ کو پتہ ہے. یعنی جو ابجد ہے، حروف ہیں ان کے، جو ہے ہر ایک کا ایک نمبر ہوتا ہے، اس سے جو ہے وہ تاریخ نکالی جاتی ہے. یعنی پہلے خاص طور پہ وفات کی تاریخ نکالنے کا بڑا رواج تھا، کوئی مصرعہ کہا جاتا تھا، کوئی جو ہے وہ عام طور پہ شعر کہا جاتا تھا، کوئی ایکسپریشن کہا جاتا تھا، جس سے وہ سال یا وہ ماہ نکلتا تھا، وہ عدد نکلتا تھا. تو کہتے ہیں اس کی تاریخ بھی اسی سے نکلتی ہے، 1205، اور موزی القرآن کے یہی عدد ہیں. آخر میں دعا ہے، الہی و سیدی و مولائی، تیری عنایت ہے اور تو ہی قبول کر اپنے فضل سے، یا رؤوف یا رحیم یا مالک الملک یا ذل جلال والاکرام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آیا اللہ کی شیطان مردود سے. تو آج انشاءاللہ یہ ہم نے ایک تعارفی گفتگو کی ہے، کل سے انشاءاللہ ہم سورہ فاتحہ سے اس کے مطالعے کا آغاز کریں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.